नमस्कार टेक्नीशियन में। कल मैं गोदरेज का वॉशिंग मशीन चेक करने गया था। कस्टमर का कंप्लेंट था कि मशीन बहुत ज़्यादा हिल रहा है। तो मैं जब चेक करने गया तो देखा तो वहाँ पे उसका हब जो है एक साइड में बॉडी को टच कर रहा है। आप देखिए, ये इसका ड्रम घुमा रहा हूँ, आप पूरा देखिए। इसका ड्रम जो है ये आपको जो मेरी उंगली है यहाँ से घुमाने पे इसका बॉडी आउटर में टच हो रहा है। ये आउटर में टच होने की वजह से वन साइड मतलब इसका अंदर से हब जो है टूट गया है। तो ये पूरा बॉडी को टच कर रहा है। तो मैंने कस्टमर को उनका कोटेशन दिया हुआ है।